औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, हाउ आर यू टुडे? लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। फर्स्ट ऑफ ऑल आई इंट्रोड्यूस द चैप्टर। यूनिट 18 साउंड। टॉपिक कैन साउंड बी मैयर। हमने कल पढ़ा था साउंड के बारे में कि जब हम कोई लफ्ज़ बोलते हैं तो उसे कहते हैं साउंड, या कोई बीट करते हैं उसे भी कहते हैं साउंड, या व्हीकल से निकलने वाले ये हॉर्न की आवाज़ जो है उसे भी कहते हैं साउंड। और हमने ये भी पढ़ा जो हम बोलते हैं और अगर हमें मालूम हो हम क्या बोल रहे हैं या हमें आवाज़ सुनाई दे रही हो उसे कहते हैं वाइब्रेशन। और जो उससे डिफरेंट किस्म की वेव्स लाइनिंग फॉर्म में निकल रही होती है उसे कहते हैं वेव्स। जैसे वाटर को टच करते हैं तो उसकी डिफरेंट किस्म की लाइनिंग वाली वेव्स निकलती है। इसी आज पढ़ेंगे हम टॉपिक कैन साउंड बी मैयर। हम कैसे साउंड को मैयर कर सकते हैं। हम इसके बारे में पढ़ेंगे। कैन वी फाइंड आउट हाउ मैनी साउंड वेव्स स्ट्राइक अगेंस्ट आवर ईयर। वो आपको कह रहे हैं क्या जब आप किसी के कान में बोलते हैं, जैसे ये गर्ल जो है एक यानी दूसरे एयर में यानी बोल रही है, तो वो कह रहे हैं कि आप प्रोड्यूस कर यानी फाइंड कर सकते हैं कि वो कितने वेव्स में बोल रही है। तो आपने इसका आंसर, वापस चलते हैं। साउंड कैन बी measured by counting the vibration made in a second. The number of vibration per second is called the frequency. उन्होंने कहा जब आप फाइंड कर सकते हैं, कैसे फाइंड कर सकते हैं, नंबर पर वाइब्रेशन पर सेकंड, यानी आप जितना बोल रही हैं आपको पता है कि आपने कितना बोला है तो उसे कहते हैं फ्रीक्वेंसी। We measure the vibration or frequency by using a special unit called hertz. अब यहाँ पे उन्होंने कहा है कि जब आप यानी वाइब्रेशन, आपको पता है कि आप कितनी वाइब्रेशन में बोल रहे हैं तो उसके आपको फ्रीक्वेंसी भी पता है। जब आपको वाइब्रेशन का भी पता और फ्रीक्वेंसी का भी पता तो वो किस में चेंज हो जाएगा, हर्ट्ज में। And next this unit tell us how many vibration there are per second. Low sound are produced when there are few vibration per second. High sound are produced when there are more vibration per second. यानी अगर आप थोड़ा बोलेंगे तो आपको यानी थोड़ी फ्रीक्वेंसी होगी, और अगर आप ज़्यादा बोलेंगे तो आपकी वाइब्रेशन भी ज़्यादा होगी और फ्रीक्वेंसी भी ज़्यादा होगी। तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होने की वजह से आपके हर्ट्स वगैरह भी ज़्यादा होंगे। मीन्स जैसे ये गर्ल जब बॉय के बोल रही है तो ये ज़्यादा बोल रही है तो इसकी वाइब्रेशन भी ज़्यादा होगी, तो वाइब्रेशन ज़्यादा होने की वजह से इसकी फ्रीक्वेंसी भी ज़्यादा होगी और इसके हर्ट्स भी ज़्यादा होंगे। और अगर ये थोड़ा बोलती तो इसके हर्ट्स जो फ्रीक्वेंसी भी थोड़े होते और इसके हर्ट्स भी थोड़े होते। ये आज का आपका टॉपिक है। हमने मैयर करना था आज कैन साउंड भी मैयर हमने कर लिया किस किस चीज़ से, फ्रीक्वेंसी से और हर्ट से। आपको यहाँ तक टॉपिक आपने अच्छे तरीके से याद करना है। थैंक यू सो मच एंड अल्लाह हाफिज़।